आपकी जेब में 40,000 रुपये हैं और आपने एक अच्छा गेमिंग पीसी बिल्ड करना है तो आप एक सही जगह पर हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नसर असलम और आप देख रहे हैं हमारा चैनल दी पाकिस्तानी बजट गेमर। आज की इस वीडियो में मैं 40,000 रुपये का पीसी बिल्ड करने वाला हूं। ये पीसी बिल्ड वीडियो पिछले बिल्ड की तरह नहीं होने वाली। इसमें सिर्फ मैं आपको गाइड करूंगा कि किस तरह आपने एक अच्छा पीसी बिल्ड करना है। अब वीडियो के एंड में जिस पीसी के बारे में मैं आपको गाइड करूंगा वो पीसी भी मैं आपको दिखा दूंगा कि जो पीसी मैं आपको बाय करने का कह रहा हूँ वो किस तरह का दिखता है और आपको किस तरह से बाय करना है, ये भी मैं आपको गाइड कर दूंगा। अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें। पिछले पीसी बिल्ड में मुझे बहुत अच्छे व्यूज मिले, इसके लिए बहुत शुक्रिया। इसके बाद अब हम बात करते हैं इस 40K पीसी बिल्ड की। 40K पीसी बिल्ड 2 की मुझे जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि मुझे नहीं लगता कि वो पीसी एक बेहतरीन पीसी है इस प्राइस में। अब हम पीसी बिल्ड बाकायदा शुरू करने वाले हैं। तो इस पीसी बिल्ड के लिए जो सबसे पहली जो चीज़ हम ले रहे हैं वो है बोर्ड प्रोसेसर केसिंग। हमने सबसे पहले बाय करनी है। तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि 4th जनरेशन का एक i5 खरीद लें जिसकी प्राइस मुझे मिली है 14,500। 14,500 में हमें HP का ब्रांडेड मदरबोर्ड केसिंग सप्लाई मिल जाती है। अब यहाँ पर हमें 14,000 रुपये में बोर्ड केसिंग और सप्लाई आराम से देखने को मिल जाती है। अब हमने एक गेमिंग पीसी बिल्ड करना है और 40,000 रुपये का हमारा बजट है। यहाँ पर हमारे पास बोर्ड और केसिंग के साथ जो सप्लाई हमें मिलेगी हमने वो सप्लाई एक्सचेंज करवा लेनी है एक 500 वाट की पावर सप्लाई के साथ। तो इसमें हमारे पास 1,000 रुपये का खर्चा और आ जाएगा हमें, यानी कि हमारे पास टोटल अब कॉस्ट होगी 15,500 रुपये। 15,500 रुपये में हमें प्रोसेसर मदरबोर्ड सप्लाई मिल गई। अब इसके बाद हमने बात करनी है रैम्स की। तो इस पीसी बिल्ड में हम DDR3 की 8GB रैम इस्तेमाल करने वाले हैं। 4GB सिंगल स्टिक हमें 1500 रुपये की मिलती है। इस तरह हमारे पास 8GB रैम हो जाएगी 3,000 रुपये। 8GB रैम DDR3 की इनफ है। अब हम इस पीसी बिल्ड में ज्यादा रैम क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं कि हम एक अच्छी जनरेशन का पीसी बिल्ड करने वाले हैं, इसलिए बजट ज्यादा ना हो जाए, रैम को थोड़ा सा नॉर्मली रखते हैं और 8GB रैम आज तक के लिए मोर देन इनफ है। तो आप कहेंगे कि ये 16GB रैम के साथ i5 3rd जनरेशन का यानी कि i5 3570 का कॉम्बो भी बहुत अच्छा था। इस बात को भी हम एग्री करते हैं कि वो कॉम्बो भी बहुत अच्छा था, लेकिन हमने आगे आने वाली गेम्स के बारे में भी देखना है कि आगे आने वाली गेम्स पर हमारा ये i5 3rd जनरेशन का एक अच्छे GPU के साथ किस तरह परफॉर्म करता है। अगर हम देखते हैं i5 3rd जनरेशन का RX 570 के साथ कॉम्बो तो अच्छा है, लेकिन ये फिर भी थोड़ा सा लैग कर जाता है। तो इस लैग से बचने के लिए हमने एक i5 4th जनरेशन का इस्तेमाल किया है। तो i5 4th जनरेशन का एक अच्छा CPU होने वाला है। इसके बाद बॉटम लैग की बात करते हैं कि अगर हम बात करते हैं i5 3570 2012 में रिलीज हुआ, जबकि RX 570 2017 का GPU है। यहाँ पर GPU CPU डिफरेंस जो है ईयर्स का बहुत ज़्यादा है। जो रिलीज डेट है CPU और GPU की वो बहुत फार अवे है, यानी कि बॉटम लैग का बहुत ज़्यादा खर्चा है। तो इसलिए मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी जनरेशन का CPU ही बाय करें, ना कि आप इस बात में पड़ जाएं कि ये चीज़ की परफॉर्मेंस हमें क्या मिलेगी। परफॉर्मेंस के खाते में आके आप बॉटम लैग या इस तरह के और भी कई से मसाइल का शिकार हो सकते हैं। यानी कि मुझे एक इस तरह की भी गाइड मिली कि आप एक i7 ले लें 2nd जनरेशन का, ये भी बहुत अच्छा CPU रहेगा आपके लिए, ये बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देगा आपको। ये i5 4th जनरेशन से बेहतर होगा, हो सकता है बेहतर हो, लेकिन हमने एक अच्छी से अच्छी जनरेशन की तरफ जाना है ताकि हमारा आगे से फ्यूचर और भी ज्यादा सिक्योर रहे। अब इसके बाद हम बात करते हैं कि क्यों मैं रैम कम कर रहा हूँ और प्रोसेसर अच्छे वाला लेने की बात कर रहा हूँ। क्योंकि अब नई से नई गेम आ रही है, जो गेम्स आ रही है वो पुराने GPUs पे नहीं चल रही, लेकिन हमारे जो पुराने CPUs हैं उस पर हम अगर अच्छा ग्राफिक कार्ड लगा के गेम चलाते हैं तो चल भी जाती है। लेकिन फिर भी अगर हम देखें तो गेम को चलाना इस तरह अच्छा नहीं रहता। हमारे पास अगर हम 3rd जनरेशन का i5 लें और RX 570 लें, कॉम्बो तो अच्छा है, लेकिन अगर हम बात करते हैं आगे आने वाली गेम्स की, अगर हमारे पास लेटेस्ट जनरेशन का CPU होगा, एक लेटेस्ट आने वाले GPU को भी वो सही सपोर्ट करेगा। ये i5 3rd जनरेशन का जो है ये एक अच्छा GPU हैंडल नहीं कर सकता कि ये RX 570 पर भी थोड़ा सा लैग करने लग गया था। अगर हम एक बहुत ही अच्छा ग्राफिक कार्ड और एक नॉर्मल CPU लेते हैं तो हमें रिजल्ट मिलता है लैग का, और इसीलिए मैं कहता हूँ कि एक अच्छी जनरेशन का CPU ले और एक अच्छा ही GPU लिया जाए ताकि हमें लैग भी ना मिले और गेमिंग परफॉर्मेंस भी अच्छी मिले। स्टोरेज के बारे से बात कर लेते हैं। तो स्टोरेज में हमने क्या चीज़ लेनी है। स्टोरेज में मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि हमने एक गेमिंग पीसी बिल्ड करना है, तो इसमें हम गेम्स भी स्टोर करके रखेंगे। तो इस गेमिंग पीसी के लिए मैं आपको कहूंगा कि एक 1 TB की हार्ड ड्राइव ले लें। 1 TB की हार्ड ड्राइव की प्राइस हमें मिल जाएगी आराम से 3,000 से 3,500 के दरमियान में। के बाद हम बात करते हैं एक SSD भी इस पीसी बिल्ड में हम शामिल करने वाले हैं, क्योंकि लेटेस्ट गेम बहुत ज़्यादा लोड लेती हैं। लेटेस्ट गेम्स एक SSD ले लेते हैं तो SSD भी 2500 रुपये की 128GB की ईजिली मिल जाएगी। थोड़ा सा बजट कम हो रहा है, बजट का मसला है, तो हार्ड ड्राइव कम करके SSD मस्ट लें। अगर हम GPU की बात करते हैं तो मैं यहाँ पर भी एक RX 570 ही रेकमेंड करूंगा, क्योंकि RX 570 एक ऐसा GPU है जो कि एक अच्छी प्राइस में आपको बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देता है। ये CPU GPU कॉम्बो भी बहुत अच्छा है। 4GB का RX 570 हमें आराम से 15,000 रुपये का मिल जाएगा, बल्कि एक शॉप से तो मुझे XFX का RX 570 14,500 का भी मुझे मिल रहा था। तो एक 15,000 रुपये में RX 570 आपको ईजीली मिल जाएगा। अगर हम टोटल बजट की बात कर ले तो हमारा टोटल बजट 40,000 तक हो चुका है और इस बजट में हमारा PC बिल्ड हो चुका है।
अब यहाँ पर मैं आपको पूरे कंप्यूटर की प्राइस दोबारा बताने वाला हूँ। 500 वाट की सप्लाई के साथ हमें i5 4th जनरेशन का 4590 एक HP की केसिंग और बोर्ड के साथ 15,500 रुपये में मिला। 8GB DDR3 की 1330 MHz की नॉर्मल रैम। इसके बाद स्टोरेज की बात की, हमने एक SSD लेनी है और उसके बाद एक हार्ड ड्राइव। अब इसके बाद हम बात करते हैं RX 570 की। RX 570 ईजीली हर एक गेम को हाई सेटिंग्स और अल्ट्रा सेटिंग्स पर भी चला देता है। अब यहाँ पर मैंने आपको जिस पीसी के बारे में गाइड किया था वो पीसी हमारे सामने मौजूद है। अब मेरे सामने Asus Strix का RX 570 4GB में नज़र आ रहा है आपको, और यहीं पर ही हमारे पास एक 4th जनरेशन का CPU है i5 4590।